वीडियो लेके आ गया हूँ दोस्तों। और इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आपको अपने नाम का रिंगटोन कैसे लगाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक शेयर करें। तो दोस्तों चलते हैं इस वीडियो को आगे की ओर लेकर। सो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है और सर्च करना है दोस्तों। मैं बता दूं आपको दोस्तों, सर्च करना है आपको FDMR, ठीक है। इसको आप क्लिक कर लें दोस्तों। फर्स्ट नंबर पे आप जो भी आ जाए, आपको फर्स्ट नंबर पे चल जाए। देखो FDMR.in, इस पर क्लिक कर लें दोस्तों। और आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ से नेम अपना डाल लें। यहाँ पे अपना इनबॉक्स में यहाँ पे डॉट, आप मेरा नाम है हर्ष कुमार, तो मैं दोस्तों यहाँ पे हर्ष कुमार डाल देता हूँ और इसको क्लिक कर लेता हूँ दोस्तों। आप अपना नाम डाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों इतने ऑप्शन मिलते हैं आपको। आप इसमें से शो हो जाएगा दोस्तों। आपको अपना एक नाम चूज़ कर लें दोस्तों। जैसे यहाँ देख सकते हो मिस्टर हर्ष पिक अप द फ़ोन, और दोस्तों यहाँ देख सकते हो हर्ष फ़ोन बज रहा है और हेलो मिस्टर हर्ष प्लीज़ पिक अप द फ़ोन कॉल, सॉरी मिस्टर हर्ष राजपूत, यू हैव अ कॉल फ़ोन कॉल, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। दोस्तों इस प्रकार से आपको ऑप्शन मिल जाएंगे दोस्तों। आपको एक चॉइस कर लेना दोस्तों। चॉइस करके आपको क्या करना है दोस्तों, इस पर क्लिक करना है दोस्तों। जैसे मेरे को ये पसंद आ गया, इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों। अब दोस्तों नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है दोस्तों, और आपको नीचे आकर दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा MP3 का, ठीक है दोस्तों, हिंदी में। तो यहाँ पे मेरा सुन सकते हो ये। मिस्टर हर्ष प्लीज पिक अप द फोन, मिस्टर हर्ष प्लीज पिक अप द फोन। दोस्तों यहाँ से डाउनलोड करना है, इस पर क्लिक करना है दोस्तों और यहाँ से डाउनलोड करना है दोस्तों। मैंने डाउनलोड कर रखा है दोस्तों, आप कर लें यहाँ से, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से दोस्तों अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक शेयर करें। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए बाय बाय।